नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल लविंग लव बर्ड। और उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और अपने लव बर्ड का खूब अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे और अपना भी और अपनी फैमिली का भी। आपको मेरा टॉपिक है कि आज लव बर्ड की सॉफ्ट फूड कैसे दिया जाता है, जो कि इनके लिए काफ़ी फ़ायदा होता है। सॉफ्ट फूड देना गर्मियों में आपको मैं 4-5 चीज़ें बताऊँगा जो आपको वीक में 2 या 3 बार देनी चाहिए गर्मियों में। चलो आपको मैं दिखाता हूँ कि क्या क्या देना चाहिए और कैसे देना चाहिए। एक काफ़ी शोर कर रहा है पंखा, इसको बंद करेगा है। जिसमें मैं बताता हूँ कि ये भीगे हुए चने हैं। इसको रात में 7 से 8 घंटे तक भिगो। और ये गेहूँ है। और ये धनिया है। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, ग्रीनरी होता है। और ये ठंडी चीज़ होती है जिसे पुदीना कहते हैं। और ये मक्का कहते हैं इसे। सॉफ्ट फूड होता है ये फ्रेंड, ये देखो। चलो आपको मैं देता हूँ इनको कैसे देना चाहिए, क्या क्वांटिटी में देना चाहिए और कितने बर्ड है आपके पास, तो आपको कितनी क्वांटिटी देनी चाहिए फ्रेंड्स। चलो आपको मैं दिखाता हूँ। थोड़ा कैमरा में सेट कर लूँ क्योंकि मैं इस टाइम अकेला हूँ और तो मेरे को अकेला ही करना है इस टाइम। ये हो गया मेरा कैमरा। ओके, आपको मैं दिखाता हूँ फिर। इसमें आपको मैं देख के दिखाता हूँ। ये हो गए चने, ये हो गए गेहूँ और ये हो गए मक्का का बीज, मक्का जिसे कहते हैं वो। हाँ जी फ्रेंड, तो मैंने इनको अपने लव बर्डों को ग्रीनरी दी है, जिसमें आपने देखा ही था
धनिया था और गेहूँ था, चना था, स्प्राउट और छल्ली के दाने थे। और ये मेरे जो मैं रेगुलर कंघी दे रहा हूँ, उस टाइम मेरे पास टाइम बाजरा नहीं है तो मैं बाजरा नहीं दे रहा। तो आपको अपने फेस दिखा देता हूँ इनका। काफ़ी एक्टिव हो चुके हैं इस टाइम, क्योंकि मैं इनको गुड वेंटिलेशन भी देता हूँ। पंखा पूरे दिन मेरा ये पंखा चलता है। मैं आपको पूरा सेटअप दिखाता हूँ अपना छोटा सा, जो कि मैंने खुद ही बनाया है, अपने हाथ से बनाया है ये लकड़ियों से। यहाँ से दिखेगा नहीं मेरे को, वहीं से दिखाना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। और फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन क्लिक कीजिए, ताकि मेरे जितने भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये मेरा पहले का था और ये मैं एक पेड़ लेके आया था। ये रोज़ी और लोटिनो का पेड़ लगा हुआ है, वो सिंगल है। मैं नेक्स्ट मंथ में एक बजरी की कॉलोनी बनाऊंगा, जो कि इस जगह बनाऊंगा। इसमें मेरे पिजन है। आपको मैं पिजन का एक लोफ्ट भी दिखाता हूँ, तो खुड्डा कहते हैं। ये देखो इतने सारे हैं, काफ़ी चिक्स भी निकले पड़े। ये सारे इनके चिक्स है, ये बट्ठे। और कुछ यहाँ पे है, ये एक ये रहा, ये भी बच्चा एक छोटा। मैं आगे से ये दीवार दीवार तोड़ के आगे जाली वाला पूरा कवर करूँगा जाली से। ये दीवार यहाँ से इतनी तोड़ के, यहाँ से पूरी तोड़ के, नीचे से वहाँ से पूरे में ट्रायंगल में या कैसे में स्क्वायर में करूँगा इसको। पूरा बजरी की कॉलोनी बनाऊँगा, तो आपको मैं दिखाऊँगा कि बजरी की ब्रीडिंग कैसे होती है सर्दियों के सीज़न में। और काफ़ी चीज़ें आपको पता लगेगी कि कैसे इनकी ब्रीडिंग की जाती है और कैसे इनको रखा जाता है। ये काफ़ी शर्मीले हैं, वो शर्माते हैं। थैंक यू व्यूअर्स, वेलकम टू नेक्स्ट वीडियो। ओके।